दोस्तों, क्या आपको बहुत ज्यादा खांसी हो रही है? खांसी से आप बहुत ज्यादा परेशान हो, कई तरह के सिरप लिए पर बिल्कुल भी आराम नहीं हुआ, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, आप जीएसके लेबोरेटरीज की प्रीटोन सीएस कफ सिरप इस्तेमाल करें। 2 से 3 दिन ही इसको लेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।